एक दिन तोता चाय वाले के दुकान से गिरी हुई चाय पत्ती लाता है। बाबा उसे खेत में छिड़क देते हैं और कहते हैं, क्या पता चाय ही उग जाए। तोता रोज चाय पत्ती के पेड़ों पर पानी डालता और गुनगुनाता, चाय गरम। कुछ दिनों में खेत में चाय के बड़े पेड़ निकल आते हैं और एक दिन दोनों पत्तियां इकट्ठा कर ही रहे होते हैं कि बहुत तेज बारिश आ जाती है। तेज बारिश में चाय के सारे पेड़ बह जाते हैं। तोता गीला होकर कांपता है और बाबा कहते हैं, चाय भी बह गई और किसी ने सब्सक्राइब भी नहीं किया।